हेलो गाइस, वाह देखो। और डोरेमोन यहाँ पे अकेले ढोलक बजा रहा है और बुम देखो गाइस, ट्रेन बिल्कुल पटरी पे आ देखो गाइस, बहुत सारा ब्लॉक, वही देखो ब्लॉक से ब्रिज भी हो गया तैयार। बहुत ही प्यारा सा लग रहा है ब्रिज, और ट्रेन भी चल रहा है अपनी तरफ। वाह सुपर। एंड गाइस वाह, ये देखो छोटा भीम अकेले यहाँ पे ढोलक बजा रहा है और इसको ले आएंगे बिल्कुल डोरेमोन के पास। चलो और देखो Hey y'all, come look at this. अमेजिंग। और देखो ट्रेन फिर से आ गया ब्रिज के नीचे, ये भी बहुत ही खूबसूरत है। ओ गाइस देखो, और एक ट्रक यहाँ पे खड़ा है। वाह सुपर, बहुत ही प्यारे से ट्रक है। एंड इसका देखेंगे आगे। वो हो चलो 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 गाइस, और आगे देखेंगे और भी खिलौना है शायद। वही यहाँ पे देखो दो सीएनजी ऑटो रिक्शा। हो येलो कलर में बहुत ही प्यारा सा रिक्शा है। एंड ये वाला गाड़ी को भी उठाएंगे इसमें। वाह गाइस, ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो। चलो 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 चलो। एंड वो फाइनली देखो यहाँ पे पिंक कलर का एक सुपर कार, बहुत ही प्यारा सा सुपर कार है गाइस। एंड देखो ये वाला कार को हमने यहाँ पे लोड कर दिया, बहुत ही ज्यादा लोड हो गया ट्रक में। ओ भाई देखो यहाँ पे छोटा सा एक बांस है। वाह अमेजिंग बांस, देखो ये कैसे चलता है। वो हो देखो वेरी नाइस। एंड देखो ये वाला बांस को यहाँ पे चढ़ाएंगे, और बहुत ही ज्यादा लोड हो गया सच में देखो। एंड गाइस वाह, ये देखो और एक हेलीकॉप्टर है यहाँ पे, बहुत ही प्यारा सा हेलीकॉप्टर। देखो यहाँ पे फाइनली येलो कलर का एक ट्रैक्टर, बहुत ही प्यारा सा ट्रैक्टर है गाइस। देखो ये वाला हेलीकॉप्टर को ट्रैक्टर के पीछे रख देते हैं, बहुत ही प्यारा लग रहा है ना देखने में। हो चलो इसको ले जाते हैं आगे एंड देखेंगे ये हेलीकॉप्टर कहाँ तक जाएगा। हो वेरी नाइस। एंड गाइस देखो यहाँ पे एक जीप है, बहुत ही प्यारा सा जीप है गाइस, और ये हेलीकॉप्टर को पहले साइड कर देते हैं वहाँ पे। एंड ये वाला जीप को देखेंगे। फाइनली ये जीप बहुत ही प्यारा है गाइस, एंड आर्मी कलर का जैसा जीप है, बहुत ही प्यारा। देखो बहुत ही धीरे धीरे चल रहा है आगे, और देखो बहुत ही दूर चला गया। वो हो। एंड गाइस ये देखो एक वाइट कलर के एरोप्लेन, बहुत ही सुंदर एरोप्लेन है गाइस। वाह देखो एंड देखो ये वाला डंपर और फिर से आ गया यहाँ पे। वो वेरी नाइस। ये वाला डंपर को देखो गाइस, एंड ये वाला डंपर को ले जाएंगे आगे एंड देखेंगे आगे हो सकता है कुछ। ये क्या है, देखेंगे इसको। वाव इतना बड़ा फ्रॉग यहाँ पे क्या कर रहा है। वेरी नाइस गाइस, देखो बहुत ही प्यारा सा फ्रॉग। एंड इसके पीछे एक स्विच होगा, इसको ऑन कर देते पहले। इसको ले जाएंगे आगे। ओए देखो भाई गिर जाएगा ये फ्रॉग, बिल्कुल वहाँ पे भी डांस कर रहा है। लेकिन वाह, और एक रोबोट यहाँ पे है बिल्कुल गाइस, बहुत ही प्यारा सा रोबोट। एंड देखो रोबोट के ऊपर एक फैन भी लगा हुआ है, बहुत ही प्यारा सा लग रहा है, शायद ये फ्लाइंग रोबोट हो सकता है। और देखो ये अभी भी डांस कर रहा है यहाँ पे, देखने में बहुत ही प्यारा है गाइस, सच में अमेजिंग। और छोटा सा एलिफेंट यहाँ पे क्या कर रहा है, बेबी एलिफेंट। वाह सुपर, बहुत ही प्यारा सा एलिफेंट है। एंड इसको देखो, इसको भी चलाएंगे और देखेंगे इसका मूवमेंट कैसा है। देखो अकेले कैसे घूम रहा है बेबी एलिफेंट, ताकि बहुत ही प्यारा लग रहा है गाइस। एंड वाह, और देखो यहाँ पे ड्रैगन अकेले में क्या कर रहा है। हो ये ड्रैगन को चलाना पड़ेगा और देखना पड़ेगा ड्रैगन कैसे चलता है आगे। वाह नो, ये कहाँ जा रहा है, इसको रोको भाई, नहीं तो कहाँ चला जाएगा। वही रुक जाओ भाई, ड्रैगन को रुकना पड़ेगा, नहीं तो खा जाएगा सबको। और देखो इसका मुंडी तोड़ दिया हमने फाइनली गाइस। एंड देखो फिर भी कैसी तरफ रहा है, ड्रैगन अभी भी जिंदा है ऐसा लग रहा है। इसको फाइनली यहाँ पे रख दिया। वाह अभी भी देखो चल रहा है ड्रैगन, बहुत ही प्यारा है, सुपर।